तो जब एक बच्चा पैदा होता है उसके कुछ बेसिक टेस्ट करवाए जाते हैं। उनमें से हियरिंग टेस्ट ऑप्शन भी अवेलेबल होता है, जिसके बारे में या तो आपको डिलीवरी से पहले या डिलीवरी के बाद आपको बता दिया जाता है। तो अगर आप ये हियरिंग टेस्ट करवाना चाहते हैं, आप करवा सकते हैं। इस टेस्ट में आपके बच्चे का पूरा हियरिंग स्टेटस के बारे में पता चल जाएगा एंड अगर कुछ सुनने में प्रॉब्लम है तो वो तुरंत रिपोर्ट में आ जाता है। बट अगर आप किसी कारणवश ये टेस्ट नहीं करवा पाए तो आप घर में भी इसको चेक कर सकते हैं। आज मैं आपको इस बारे में जानकारी दूंगी। आप कुछ म्यूजिकल टॉयज ले सकते हैं या फिर घर में से ही कुछ चीजें ले सकते हैं, जैसे कटोरी, चम्मच, मंदिर की घंटी, या आप अपने हाथों से भी कुछ साउंड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, जैसे क्लैपिंग, क्लिक्स, हैंड रबिंग। ये कुछ साउंड्स हैं जो आप प्रोड्यूस अगर बच्चे के ईयर लेवल पे करेंगे तो बच्चा रिस्पॉन्ड करेगा और उससे हमें पता चलेगा कि बच्चे को कुछ सुनने में प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर आपका बच्चा अभी छोटा है, नेक होल्डिंग नहीं आई है, तो बच्चा कैसे रिस्पॉन्ड करेगा? आई ब्लिंकिंग कर सकता है, ब्रीदिंग रेट फास्ट हो सकता है, या अगर वो सो रहा है तो कुछ जर्की मूवमेंट्स हो सकती हैं जैसे ही वो साउंड आएगी। और अगर नेक होल्डिंग आ चुकी है प्रॉपरली तो वो उन साउंड्स को ढूंढने की कोशिश करेगा, उस डायरेक्शन में देखने की कोशिश करेगा। बट अगर आपको आपके डॉक्टर ने इंसिस्ट किया है कि ये टेस्ट करवाना जरूरी है, तो मैं भी आपको एडवाइस करूंगी कि प्लीज ये टेस्ट करवाइए। इसे ज्यादा लेट हमें नहीं करना चाहिए।